You can see straight through my life. Oh, there's something in my chest that I can't hide. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज मैं वीडियो पे रिव्यू देने वाला हूँ एक बजट मैकेनिकल कीबोर्ड का। सो गाइस, यहाँ पे मैं आपको दिखाने वाला हूँ HP GK 320 मैकेनिकल कीबोर्ड। तो ये कीबोर्ड अंडर 1500 आ जाता है और यहाँ पे आपको रियल मैकेनिकल कीबोर्ड मिलेगा। और यहाँ पे मेरे पास पहले से कीबोर्ड है HP GK 100। तो ये कीबोर्ड भी सेम स्विच यूज़ करता है जो GK 320 में होता है। बहुत लोग बोलते हैं कि ये रियल मैकेनिकल नहीं है, ये मेम्ब्रेन कीबोर्ड है। तो मैंने अपना कीबोर्ड खोल दिया था, डिसअसेंबली करके चेक किया था, ये रियल मैकेनिकल है और इसमें कोई डाउट नहीं है। सो गाइस, सबसे पहले आता है अनबॉक्सिंग। तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिए अनबॉक्सिंग। सो गाइस, यहाँ पे मैं अभी अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ HP GK 320 कीबोर्ड का। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो बॉक्स का जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छा है और थोड़ा भी चीप फील नहीं आता बॉक्स पकड़ के। तो यहाँ पे कीबोर्ड निकाल के देखते हैं और यहाँ पे की के पुलर एक मिल जाता है जो इतना काम का होता भी नहीं है, उंगली से की निकल जाता है आजकल। और यहाँ पे देख लीजिए ये कीबोर्ड, मतलब ये देखने में एक नॉर्मल कीबोर्ड लगता है, कहीं से भी गेमिंग कीबोर्ड नहीं लगता है। जब लाइट ऑन होता है तभी लगता है गेमिंग कीबोर्ड, बट मैकेनिकल कीबोर्ड है, वो चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छा है यहाँ पे। तो देख सकते हैं इसका जो लुक, मतलब जब ऑन रहेगा तब कोई इसको सस्ता कीबोर्ड बोल नहीं सकता। और यहाँ पे गोल्ड प्लेटेड है, तो गोल्ड प्लेटेड देख लीजिए। और केबल ब्रेडेड नहीं है, नॉर्मल केबल है। और ये अच्छा किया ये चीज़ देखे, तो केबल मैनेजमेंट थोड़ा अच्छा हो जाएगा इसमें। यहाँ पे बैक साइड में देख लीजिए आप लोग, यहाँ पे लिखा है 250 mAh। नॉर्मल कीबोर्ड में 100 mAh होता है। यहाँ पे थोड़ा पावर कंजप्शन ज़्यादा होगा LED के लिए। ये 60 ग्राम लिखा है। ये ब्लू स्विच है रियल KRGT ब्रांड का। सो गाइस, अभी आता है कीबोर्ड का रिव्यू पे। तो सबसे पहले आता है इसका बिल्ड क्वालिटी एंड लुक्स। यहाँ पे जो कीबोर्ड है ये पूरा प्लास्टिक बिल्ड का है, मतलब आप जब कीबोर्ड को पकड़ते हो आपको ये गेमिंग कीबोर्ड नहीं लगेगा, आपको लगेगा मैकेनिकल है बट गेमिंग कीबोर्ड नहीं लगता दिखने में। और यहाँ पे जो कीस है वो नॉर्मल कीबोर्ड जैसे अंडर रहता है, ये फ्लोटिंग कीस नहीं है जो पूरा ओपनली पूरा बाहर ऐसे रहता है, तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है बट यहाँ पे चल जाता है। मतलब जो प्राइस पे करता है फुल वैल्यू फॉर मनी है। और यहाँ पे फुल बिल्ड जो है कीबोर्ड का वो प्लास्टिक है, कहीं पे भी ये मेटल का पार्ट नहीं है, फुल प्लास्टिक है। मतलब वही बोला, ये दिखने में एक नॉर्मल कीबोर्ड लगता है। जब आपका PC ऑन होगा, जब इसका लाइट ऑन रहेगा तब इसका लुक आता है, नहीं तो ये देखने में नॉर्मली लगता है। सो गाइस, अभी आता है कीबोर्ड का यूजेस। तो इसका यूजेस कैसा है, तो बहुत लोग बोलते हो कि सब ब्लू स्विच सेम होता है, ऐसा कुछ नहीं है। ब्लू स्विच में भी सब डिफरेंट साउंड होता है डिफरेंट ब्रांड का। तो यहाँ पे आपको साउंड बहुत कम मिलेगा, मतलब क्लिक बहुत सॉफ्ट है और साइलेंट भी है। इसका जो ब्लू स्विच है इतना ज़्यादा नॉइजी नहीं है जैसा आपका रेड गियर, शैडो ब्लेड वो सब में मिलता है, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा साउंड करता है। और कॉस्मिक बाइट में तो इतना ज़्यादा नहीं रहता है, बट ये सबसे साइलेंट है ब्लू स्विच में। और ये रियल ब्लू स्विच ही है, वैसा डाउट मत कीजिए कि ये डुप्लीकेट कोई स्विच है, ये रियल ब्लू स्विच है, बट इसका साउंड कम है अगर दूसरा कोई ब्रांड से कंपेयर करते हो। सो गाइस, अभी आता है कीबोर्ड का मेन रिव्यू एंड कंक्लूजन। तो ये कीबोर्ड आपको क्यों लेना चाहिए, मतलब ये प्राइस जो आप पे करते हो इसमें आपको दूसरा अच्छा कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा। रेड गियर, शैडो ब्लेड भी कॉस्टली हो जाता है। और कॉस्मिक बाइट का अगर मैं बात करूँ, बैंड, पेंडोरा, वो सब कीबोर्ड मतलब इतना घटिया लगता है पकड़ने में। यहाँ पे अगर आप HP का कीबोर्ड पकड़ते हो तो यहाँ पे फील आएगा कि आप कोई अच्छा ब्रांड का कोई अच्छा कीबोर्ड यूज़ कर रहे हो। बट कॉस्मिक बाइट जो बैंड है वहाँ पे काफ़ी चीप फीलिंग आता है, मैं उसका रिव्यू भी बना दिया। और वहाँ पे मतलब लुक्स काफ़ी घटिया है। और अमेजोन में जब फोटो देखते हो तो देखने में अच्छा लगता है, जब आप फील करते हो कीबोर्ड को तो वो काफ़ी चीप लगता है। और रेड गियर का और एक है शैडो एमुलेट, वो तो यूज़ करने में लगता है 200 का कोई कीबोर्ड यूज़ कर रहे हो जब उसका स्विच ऑफ रहता है। मतलब बहुत चीप फीलिंग आता है कीबोर्ड का, उसका स्विच का क्वालिटी से बहुत ज़्यादा घटिया लगता है। तो उस हिसाब से ये 2000 के अंदर भी एक अच्छा ऑप्शन है और आप ले सकते हो इसमें कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। मैं 2 साल से HP GK 100 यूज़ करते आ रहा हूँ। यहाँ पे भी सेम सर्किट बोर्ड और सेम स्विच है, तो स्विच में अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं आया। मैं बहुत रफली यूज़ करता हूँ, कभी पंच भी मार देता हूँ कीबोर्ड में, तो सोच लीजिए कुछ डैमेज अभी तक नहीं हुआ। तो उस हिसाब से काफ़ी अच्छा है ये कीबोर्ड, आप इसको ले सकते हो। 1500 का नीचे फुल वैल्यू फॉर मनी कीबोर्ड है ये। सो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और कुछ पूछना है तो कमेंट कीजिए। सो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।